दोस्तों, हरियल नाम का ये पंछी दुनिया का एकमात्र ऐसा पंछी है जो धरती पर कभी पैर नहीं रखता है और ये महाराष्ट्र का राष्ट्रीय पंछी है। इन पंछियों को ऊंचे ऊंचे पेड़ वाले जंगल सबसे ज्यादा पसंद आता है। आपको बता दें, ये पंछी हमेशा अपना घोंसला पीपल और बरगद के पेड़ पर बनाते हैं। फैक्ट नंबर 2, दोस्तों, दुनिया में एक ऐसी भी जगह है जहाँ समुद्र और रेगिस्तान एक साथ मिलते हैं और वो जगह है नामीबिया का वेस्ट कोस्ट। आपको बता दें, यह दुनिया का सबसे पुराना रेगिस्तान है जो 5.5 करोड़ साल से भी ज्यादा पुराना है। खास बात यह है कि यहाँ दिखने वाले रेत के टीले दुनिया में सबसे बड़े रेत के टीले हैं। फैक्ट नंबर 3, पूरे विश्व में पीने के पानी की किल्लत से सब परेशान हैं, लेकिन दुनिया भर में ब्राजील ही एक ऐसा देश है जिसके पास पीने लायक पानी सबसे ज्यादा है। कुछ नया जाना हो तो सब्सक्राइब कर देना।